फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एस्टेक और मैं हूं आपका दोस्त सोलिन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एप्पल आईफोन 12 और 12 प्रो का जो कॉमन इशू है, नो साउंड इशू, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। रिसीवर से जो एकदम जीरो साउंड, एकदम साउंड नहीं आता है रिसीवर से। आप जब भी किसी से फ़ोन करते हैं या फिर कोई आपको कॉल करता है तो आप किसी का आवाज़ आप सुन नहीं पाते, रिसीवर से एकदम साउंड नहीं आता है फ्रेंड्स। तो अगर आपका फ़ोन वारंटी ख़त्म हो गया, आउट ऑफ वारंटी भी हो गया, तो भी फ्रेंड्स ये आपका फ्री ऑफ कॉस्ट होगा फ्रेंड्स। तो इसके लिए क्या प्रोसेस है, क्या क्राइटेरिया फ्रेंड्स, वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए फ्रेंड्स। और इस केसेस में जो होता है फ्रेंड्स, अगर आपका रिसीवर से साउंड नहीं आ रहा है, अगर आप किसी भी ओरिजिनल ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाइएगा तो फ्रेंड्स वहाँ पर आपका जो रिसीवर होता है वो डिस्प्ले के साथ अटैच होता है, इसलिए डिस्प्ले चेंज करना पड़ता है। उसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट आ जाता है फ्रेंड्स, अप्रॉक्स 20,000 के ऊपर कॉस्ट आ जाता है। लेकिन मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, वो एकदम जेन्युइन प्रोसेस से आप किसी भी एप्पल ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाके पूरा एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपका जो डिस्प्ले है वो चेंज हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन इसका कुछ क्राइटेरिया है जो एप्पल को वेबसाइट में दिया हुआ है, उससे अगर ये मैच हो गया आपका तो ये फ्रेंड्स फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगा। तो क्या क्राइटेरिया फ्रेंड्स, क्या क्या क्राइटेरिया हो जाने से ये आपका जो प्रॉब्लम है आईफोन 12 और 12 प्रो का, वो एलिजिबल हो जाएगा। तो देखते रहिए मेरे साथ फ्रेंड्स इस वीडियो को। चलते लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको दिखाता हूँ एप्पल को वेबसाइट में कहाँ पर इसके ऊपर जो क्वालिटी प्रोग्राम है नो साउंड के इशू के ऊपर, वो मैं आपको दिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो चलिए फिर चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो चलिए फ्रेंड्स, आ गया हूँ लैपटॉप के स्क्रीन पर। आपको मैं दिखाऊंगा फ्रेंड्स कहाँ पर जो एप्पल का वेबसाइट है वहाँ पर एप्पल आईफोन 12 और 12 प्रो का जो नो साउंड रिसीवर से जो नो साउंड होता है फ्रेंड्स, उसमें क्या क्राइटेरिया दिया हुआ है। तो यहाँ पर apple.com पे चलते हैं फ्रेंड्स, और इसमें जो एप्पल ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर क्लिक करके इसको ओपन कीजिए फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद आपको यहाँ पर सपोर्ट पे क्लिक करना है। सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स एकदम नीचे अगर आप जाइएगा तो फ्रेंड्स एकदम नीचे देखिएगा यहाँ पर एप्पल सर्विस प्रोग्राम बोल के दिया हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आईफोन 12 एंड 12 प्रो सर्विस प्रोग्राम फॉर नो साउंड इशू। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स 12 और 12 प्रो में जो एप्पल का क्वालिटी प्रोग्राम होता है रिसीवर से नो साउंड इशू का, यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर अगर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको डिटेल्स में दिखाई देगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, क्या क्या क्राइटेरिया हो जाने से आपका जो आईफोन 12 और 12 प्रो है वो मैच कर जाएगा। अगर आपका फ़ोन आउट ऑफ वारंटी भी रहा, अगर आपका वारंटी ख़त्म भी हो गया, अगर आपका इस क्राइटेरिया से मैच हो जाता है फ्रेंड्स, आपका प्रॉब्लम जो है, तो वो आपका डिस्प्ले जो है पूरा एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस होता है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको नियरेस्ट ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाना पड़ेगा फ्रेंड्स। लेकिन इसमें क्या क्या क्राइटेरिया देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से देख लीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पर लिखा हुआ है एप्पल हैज़ डिटरमाइंड दैट a very small percentage of iPhone 12 and 12 Pro devices may experience sound issue due to a component that might fail on the receiver module. Affected devices were manufactured between October 2020 and April to 2021. तो फ्रेंड्स, आपका जो मैन्युफैक्चर डेट है वो अक्टूबर 2020 एंड अप्रैल 2021 के अंदर होना चाहिए फ्रेंड्स। क्राइटेरिया जो है वो देखिए फ्रेंड्स, एकदम नॉट एमिट साउंड फ्रॉम द रिसीवर व्हेन यू मेक और रिसीव कॉल्स। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका रिसीवर से कुछ भी साउंड नहीं आ रहा फ्रेंड्स, अगर आपका लो साउंड आ गया तो फ्रेंड्स इसमें इस क्वालिटी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल नहीं होगा फ्रेंड्स। एप्पल 12 और 12 प्रो में रिसीवर से आपका जीरो साउंड, एकदम नो साउंड आना चाहिए फ्रेंड्स, तभी ये क्वालिटी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके लिए आपको क्या करना है। एप्पल और एन एप्पल ऑथोराइज सर्विस प्रोवाइडर विल सर्विस एलिजिबल डिवाइसेस फ्री ऑफ चार्ज फ्रेंड्स। इसके लिए आपको फ्री ऑफ चार्ज फ्रेंड्स, कुछ भी चार्ज नहीं लगेगा फ्रेंड्स, फ्री ऑफ कॉस्ट फ्रेंड्स। आपका ये जो प्रॉब्लम वो सॉल्व होगा। इसमें ज़्यादातर होता है जो फ्रेंड्स, इसका जो रिसीवर होता है वो शायद डिस्प्ले के साथ अटैच होता है, इसलिए डिस्प्ले चेंज होता है फ्रेंड्स। यहाँ पर लिखा भी हुआ है द प्रोग्राम कवर्स अफेक्टेड आईफोन 12 और आईफोन 12 प्रो डिवाइसेस फॉर 3 years आफ्टर द फर्स्ट रिटेल सेल ऑफ द यूनिट फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका खरीदने के बाद जो फर्स्ट सेल होता है उसका 3 years के अंदर होना चाहिए फ्रेंड्स, तभी ये जो आपका प्रॉब्लम है वो फ्री ऑफ कॉस्ट सॉल्यूशन हो सकता है नियरेस्ट एप्पल सर्विस सेंटर से फ्रेंड्स। और आपका जो डिवाइस है उसमें मेजर डेंट या फिर क्रैक नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। अगर ये सब, अगर आपका से कुछ भी अगर डैमेज हुआ तो शायद ये एलिजिबल नहीं भी हो सकता है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प हुआ होगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स। सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स, क्योंकि आपको तो पता ही है आपका एक सब्सक्राइब में उत्साह देता है और अगर अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस।